Sir, I am reading, not today. No. Parth is reading. Okay. So start with the basic thing. What is? Nutrients mean supply of the essential organic and inorganic chemical compounds, proteins, vitamins, salts, etc. to the body. Also, chemical compounds are called nutrients. Nutrients. So all the chemical nutrients, all the compounds or whatever we are eating, from that, whatever chemical constituents we take in our body, like carbohydrates, proteins, fats, vitamins, salts, and water, all these are included in nutrients. Getting it? Barabar hai? Yes, sir. And the process of intake of all these nutrients, ye jo bhi maine naam liya, they are nutrients. But the process of intake of all these nutrients, that science will be called as nutrition. Samajh mein aa raha hai? Yes, sir. Yes, sir. Okay, proceed. Food. Food, the food thing is that any substance. Bolte ja. Food is any substance which we eat or drink and which contains the nutrients. Examples, okay. Milk, bread, egg, fish, apple. Okay. Diet. Diet should always be a balanced diet. Balanced diet, yane, have you all any time gone to any of the restaurants and asked for thali do? Lunch ka thali do ya dinner ka thali do? Yes, sir. और चार सब्जी उसके साथ रोटी होती है। ओके, चल जो कुछ भी है उसने बोला चार सब्जी, मतलब कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, चपाती कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, दाल तो रहता ही है, दाल दाल हाँ, प्रोटीन से दाल में प्रोटीन, दाल में प्रोटीन बराबर है। उसने बोला डेजर्ट राइस में कार्बोहाइड्रेट, स्वीट आ जाता है, मतलब आपको एक फैट्स स्वीट में फैट्स, और स्पेशली एक देखा गया रहेगा तो कुछ साथ में सलाड वगैरह रहता है, तो बीट हाँ सर, वो रफेज होता है, रफेज भी मिलता है, उसके साथ साथ विटामिन भी मिलता है, विटामिन मतलब रफेद मतलब वो आएगा आगे, आगे मैं बताऊंगा तुमको। फाइबर्स, जो भी फाइबरस फूड्स होता है ना, उसके अपना दो नंबर बराबर से बनता है, तो क्या होता है, दो नंबर अगर बराबर बनेगा तभी जाके तो दो नंबर होगा, नहीं तो कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, जोर लगाना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? अरे हाँ या ना तो बोलो। यस सर। ठीक है, हंसने का नहीं, उसमें क्या शर्म क्या है, उसमें सब लोग करते हैं। या डाइट, diet is a combination of food items which we eat in our meals. A balanced diet is one which contains all the principal constituents of food in proper quantity for a particular person. The balanced diet of a particular person depends on four factors: age of the person, child, young or old, sex of the individual, male or female, lifestyle, nature of the work, farmers, sports person, etc. सबका फूड रिक्वायरमेंट अलग अलग होता है। सबसे ज्यादा किसका होता है, कोई बता सकता है मुझे? सर एथलीट्स। नो सही है सर। एथलीट्स का क्या होता है मालूम है? एथलीट्स दे क्या बोलते हैं, दे बम्बार्ड अपॉन प्रोटीनिशियस फूड, ओनली प्रोटीनिशियस फूड, प्रोटीन से मसल्स बनता है, इसके लिए वो लोग को खाली मसल्स बनाना है तो फिर दे ईट मोर ऑफ प्रोटीनिशियस फूड। सबसे ज्यादा बैलेंस्ड डाइट की किसको जरूरत है और वो कौन खाता है? सर किड्स, अकॉर्डिंग टू स्मॉल किड्स। अरे यार सर ब्लेसलेस, तू 10 बहुत सारा आंसर्स देता है, तू बहुत सारा आंसर देता है, ऑप्शन एक ही, ऑप्शन में एक ही, तेरा टर्न खत्म हो गया। और बोलो, और कौन सर? सिक पर्सन। सिक पर्सन ठीक है, और कोई? सर डॉक्टर आहना क्या बोल रही है? Can you take CR any sugar disconnected? I can't hear you. Sir, can you hear me? Now I can hear. So can you take CR and sugar disconnected? Whom? CR. CR got disconnected. कहाँ पर है मेरा कर्सर, किधर है? अरे यार ये okay and but you should come up on the screen ना, तो रिक्वेस्ट तो आना चाहिए इधर। हाँ आया, ओके आई हैव टेकन हर। ओके बोलो ना जल्दी से, व्हाट आर द रिक्वायर, कौन है जो जिसको सबसे ज्यादा फूड का रिक्वायरमेंट है? सर रेस्टलेस। नहीं नहीं अभी तो घड़ी घड़ी तो आंसर नहीं करेगा, दूसरे लोगों को भी चांस दो।
Sir, human. Doctors. Nah. Animals. No. Plants. Sir, teenagers. Teenagers. No. Pregnant ladies. Sir, malnutrition. Pregnant ladies. Yeah, they require food for two persons, one for herself and for the child. इसके लिए the maximum nutrients are taken or balanced diet should be given to a pregnant woman. That time the calorie intake should be increased. Yeah, proceed. Meal is the food taken at one time to satisfy the appetite. Appetite means the desire to eat, while hunger is the uneasy sensation due to lack of food. हम लोग बोलते हैं ना हमारा एपिटाइट बहुत बढ़ गया है. एपिटाइट मतलब यू वांट मोर एंड मोर, उसको बोलते हैं क्रेविंग एक टाइप का. और हंगर मींस यू आर नॉट ईटिंग, यू आर नॉट ईटिंग, यू फील अनइजी सेंसेशन. व्हाई? ड्यू टू लैक ऑफ फूड. ये नीड्स फॉर न्यूट्रिशन. व्हाई डू वी नीड ऑफ न्यूट्रिशन? न्यूट्रिशन ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिक्वायर फूड. बोलते जा. All living organisms require food. It is needed for six main purposes: growth, building up new protoplasm or cells for growth, providing body, material for the repair. Body का growth कभी होगा? Body का growth कभी होगा? सभी cells divide होगी और अपन ज़्यादा food खाएंगे. हाँ, ज़्यादा food खाएंगे तो ज़्यादा protoplasm बनेगा. Protoplasm यानी cell का inner content. बराबर के नहीं? तो सेल का इनर कंटेंट बढ़ेगा, मतलब द नंबर ऑफ सेल्स विल इंक्रीज. और जैसे जैसे नंबर ऑफ सेल्स विल इंक्रीज दैट मींस यू आर ग्रोइंग. समझ में आ रहा है? यस सर. या वेरी गुड, एक्सीलेंट, थैंक यू वेरी मच. बोलो आगे प्रोसीड करेंगे इसी के साथ. रिपेयर, प्रोवाइडिंग मटेरियल फॉर द रिपेयर ऑफ वॉर्न आउट और इंजर्ड सेल्स. या जो भी वॉर्न आउट सेल्स होते हैं, यानी कोई भी इंजरी वगैरह रहेगा या तो फिर सेल्स चूना हो गया है, तो व्हेन दे डाई दे आर रिमूव्ड आउट. या एंड दे आर रिप्लेस्ड बाय द न्यू सेल्स. That is called repair. अगर कोई भी जख्म हो जाता है तो फिर डॉक्टर्स क्या बोलते हैं? विटामिन सी खाओ. विटामिन सी से क्या होगा? आपका बॉडी जल्दी, मतलब जो भी हील होना है वो जल्दी से हीलिंग हो जाएगा. तो विटामिन सी के लिए आप क्या करते हो? खट्टा फ्रूट्स खाते हो, मौसम्बी, संतरा, अचार, लेमन, लींबू, ये सब खाना है. तो उससे विटामिन सी मिलता है बॉडी को. ये energy provide energy for by needed by the body to carry out various life functions. Yeah, energy ke liye food, we eat food to get energy. So jo bhi food digest hoga, it will ultimately enter into the blood and will go to all the parts of the body, all the cells of the body. Unknowingly they are giving energy to us. Ye maintenance of chemical composition of cells. Chemical composition of the cell. Cell ke andar sab kuch hona chahiye. Carbohydrates, proteins, fats, विटामिन्स, मिनरल्स, सब कुछ मिलना चाहिए. तो द कंपोजिशन शुड बी परफेक्ट इन ऑल दी सेल्स. नहीं तो क्या होगा? सम सेल्स आर ग्रोइंग प्रॉपरली एंड सम आर नॉट ग्रोइंग प्रॉपरली. तो देयर इज अ इंबैलेंस इन द बॉडी. ये प्रोविजन ऑफ रेयर फॉर रॉ मटेरियल्स फॉर द मैन्युफैक्चर ऑफ वेरियस इक्वेशंस सच एज एंजाइम्स, हार्मोन्स, स्वेट, मिल्क एटसेट्रा. या ये सब कहां से मिलेगा? फूड से मिलेगा. फूड में से प्रोटीन्स बनता है और जो एंजाइम्स होता है वो प्रोटीन्स ही होता है. इवन जो अपने बॉडी के अंदर हॉर्मोन्स है, जैसे ग्रोथ हॉर्मोन है, इंसुलिन हॉर्मोन है, ये सब हॉर्मोन्स है. तो ये कहाँ से आएगा? जब प्रोटीन्स बनेगा. तो ये स्वेट कहाँ से बनेगा? जब वाटर अपने को प्रॉपर क्वांटिटी में मिलेगा तभी जाके तो पसीना आएगा. बॉडी में जितना पानी होगा, जितना हीट जनरेट होगा, उतना स्वेटिंग होगा. बॉडी के अंदर से मिल्क भी बनता है. तो फॉर द फीमेल्स लैक्टेशन यानी ब्रेस्ट फीडिंग के लिए भी मिल्क बनना जरूरी है. तो वो भी बॉडी के अंदर बनेगा. कभी बनेगा? When the female gets proper amount of calcium, proper amount of minerals, tabhi jaake ye milk banega. Ye protection from diseases and infection. To unknowingly maine abhi itna sara naam le liya, matlab main in short mein kya bolna chahta hu? I mean to say you should increase your immunity. And when you are increasing your immunity, you mean to say that your body is protected from diseases and infection. Got it? Yes, sir. Yeah, sir, मैं क्या जो जो हॉस्पिटल में जो पेशेंट्स होते हैं सर, उनको saline में होता क्या है? Saline में होता क्या है? Saline कभी लगाया जाता है जब बॉडी में वीकनेस आती है. एंड द पॉसिबल कॉज ऑफ वीकनेस इज डिहाइड्रेशन. डिहाइड्रेशन यानी बॉडी के अंदर का पानी कम हो गया है, शुगर कम हो गया है, सॉल्ट कम हो गया है. तो whenever the salt या शुगर का imbalance हो जाता है तो बॉडी becomes fatigued, मतलब exhausted. जनरलाइज्ड वीकनेस आ जाती है. तो जब हम लोग सलाइन देते हैं, सलाइन दो टाइप के होते हैं, नॉर्मल सलाइन और डेक्सट्रोज होता है. दो डेक्सट्रोज के अंदर शुगर भी होता है और नॉर्मल सलाइन के अंदर सॉल्ट होता है.
तो जब हम लोग ये देते हैं तो बॉडी के अंदर का जो भी डेफिशिएंसी ऑफ सॉल्ट एंड शुगर है वो वापस से आ जाएगा एंड विद इन वन और टू सलाइन वापस से एकदम नॉर्मल दीजिए ब्रावो सर डायरेक्टली इनटू द ब्लड छह चीज याद रखने का कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स फैट्स विटामिन्स मिनरल्स एंड वाटर कॉट इट यस सर There are six classes of food substances called nutrients. These are carbohydrates, fats, proteins, mineral salts, vitamins, and water. Yeah, अभी हम लोग एक एक करके हर एक को देखेंगे मुझे कहाँ पर जाना है अभी एक मिनट wait a minute. Yeah, the process is very slow, yeah. Mouse रहता है ना तो अच्छा लगता है ये तो फर्स्ट स्टार्टिंग अबाउट कार्बोहाइड्रेट्स कार्बोहाइड्रेट्स आर द कंपाउंड्स ऑफ कार्बन हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन विद हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन व्हाट इज द जल्दी से बताओ कार्बोहाइड्रेट का फार्मूला सी से अ नहीं कार्बोहाइड्रेट्स हां बराबर बोला अभी कोई तो बोल रहा था सर सी से H2O6 सर वो ग्लूकोज का है सब ग्लूकोज का है वो ही नहीं हां ग्लूकोज या नहीं कार्बोहाइड्रेट होता है C6H12O6 ओके तो अभी यहाँ पर अगर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को देखेगा तुम तो हाइड्रोजन कितना है 12 is 2 ऑक्सीजन कितना है 6 टेबल में जाता है 6 1s and 6 2s यानी 2:1 हो गया यस तो व्हाट इज द रेशियो ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन इन द बॉडी 2:1 ये देखो क्या लिखा है 2:1 बराबर के नहीं Yes, sir. देखो क्या लिखा है ये they are oxidized when the cells to release energy carbohydrates include sugars starch cellulose etc these are all the different forms of carbohydrates are the principal energy sources in the body ये तो maximum energy sugars. that we get is from carbohydrate नहीं actually maximum we get from fat But carbohydrate is the main ingredient that we get it easily, easily consumable. That's why maximum of energy, whatever food you eat, we get it from carbohydrates. Fats, हम लोग selective जब खाते हैं, तो fats का content will be less in the body. ये sugars. Sugars are soluble in water and taste sweet. Broadly, the sugars in our foods are of two major categories. Mono means single sugar. Single sugar is called as a मोनो सैक्राइड सैक्राइड का मतलब होता है शुगर और मोनो मतलब वन शुगर मॉलिक्यूल तो इट इज कॉल्ड C6H12O6 जो मैंने अभी बताया आपको इज इट ये बोलो मोनोसैक्राइड्स और सिंपल शुगर्स विद अ जनरल केमिकल फार्मूला C6H12O6 दीज नीड नो डाइजेशन एंड आर स्ट्रेट अवे अब्सॉर्ब इनटू द बॉडी टू टाइप्स ऑफ सच सिंपल शुगर्स आर या जैसे हम लोग बॉडी के अंदर जब खाते हैं तो ऑटोमेटिकली डायरेक्टली ये फॉर्म में ही अवेलेबल है जैसे अभी कोई चीजें है जो सिर्फ ग्लूकोज देती है तो हम लोग खाते हैं तो ऑटोमेटिकली वो ग्लूकोज ही बन जाता है क्या क्या खा रहे हैं हम लोग रीड ग्लूकोज प्रॉबली नोन एज ग्रेप शुगर इज द मोस्ट कॉमन एंड सिंपलेस्ट शुगर found in organisms yeah when we say blood sugar it means the glucose level in blood yeah, hum log jab diabetes wale logo ko hum log bolte hai na ki inka blood sugar badh gaya hai to ye jo normal glucose hota hai uska concentration is increased in our body then we say that the person is having diabetes yeah second is fructose kahan se milega glucose one mole of glucose uses 686 kilocalories of energy ओके रिमेंबर दिस इज नॉट देयर इन द ओल्ड टेक्सटबुक न्यू टेक्सटबुक में है तो फिर जरा हां सर न्यू टेक्सटबुक में या फ्रुक्टोज कहां से मिलने वाला है फ्रुक्टोज इज कॉमन इन प्लांट्स एंड इज पॉपुलरली कॉल्ड फ्रूट शुगर या गैलेक्टोज इज अनदर सिंपल शुगर फाउंड इन मिल्क या तो हम लोग सर गैलेक्टोज और गैलेक्टोज एक्चुअली समझो जरा बराबर से समझो गैलेक्टोज हैज टू बी प्रेजेंट इन मोर ओवर इन फीमेल्स
यानी ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पे ये गैलेक्टोज बच्चों को ज्यादा एनर्जी फीमेल मेल्स या फीमेल मैमल्स फीमेल मैमल्स ओके चलो ठीक है. तो दिस वाज ऑल अबाउट वन शुगर सिंगल शुगर मॉलिक्यूल बट देयर आर टू शुगर मॉलिक्यूल्स देन इट इज कॉल्ड एज डाइसैकेराइड. डाई का मतलब टू एंड सैकेराइड मतलब शुगर शुगर. तो व्हेन देयर आर टू शुगर मॉलिक्यूल्स इट इज कॉल्ड एज डाइसैकेराइड्स. देखो क्या लिखा गया है. Disaccharides or double sugars have a general chemical composition of C12H22O11. Okay. They require digestion to get absorbed into the body. Uh-huh. Two types of double sugars are sucrose is a commercial sugar. It is commonly obtained from sugarcane in our country. Okay. Another source of sucrose is the sugar beet. Beet sugar. Sucrose is a double sugar made up of two simple sugars, glucose and fructose. तुमको क्या पेरेंट्स को भी पता नहीं रहेगा तुम्हारे पता है सर अपन को फ्रूट्स में से मिलता है बट बॉडी को क्या जरूरत है फ्रूक्टोज की. मेल्स को ज्यादा जरूरत है इवन फीमेल्स को भी जरूरत है. फ्रूक्टोज जो होता है ना फ्रूक्टोज वो अपने बॉडी के अंदर फर्टिलिटी का काम करता है फर्टिलिटी का समझ में आ रहा है. यस सर ओके कंटिन्यू. सो सर इट मेक्स द स्पर्म रिच. या परफेक्ट. माल्टोज आर माल्ट शुगर मेड अप ऑफ टू ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स. ये टू ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स माल्टोज माल्ट शुगर सर. तो इसका सर टू ग्लूकोज मॉलिक्यूल है तो सर इसका डबल हो जाएगा ना. ये रहा ना ये फार्मूला दिया है ना इधर C12H22O11 दिया हुआ है. लैक्टोज लैक्टोज हमेशा मिल्क में से मिलता है. मिल्क शुगर मेड अप ऑफ ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज ये दोनों मिलते हैं. ये स्टार्च कभी होता है प्लांट्स के अंदर होता है. Whatever extra amount of glucose or carbohydrate is taken in the body, it ultimately gets converted into starch in case of plants or vegetables. देखो क्या लिखा है. Starch is an insoluble carbohydrate. It is in this form that plants commonly store carbohydrates. Yeah. Potatoes. एक काम करो potatoes के बारे में मुझे बता सकते हो. Potatoes में क्या होता है खाना. Leucoplast. ल्यूकोप्लास्ट होता है उसके अंदर. बट व्हाट इज दैट फूड फूड कॉल्ड एज स्टार्च. मैंने पढ़ाया हुआ है टिश्यू चैप्टर में था सर. स्टार्च पैरेन्काइमा. यस सर. क्या आ रहा है. यस सर. कुछ याद नहीं आ रहा है. यस सर बोल दिया है. यस समझा. ठीक है बोल पढ़. Grains, rice, maize, wheat and barley and bread are key sources of starch. The starch is a chemical formula C6H10O5 bracket N and is called a polysaccharide. Polysaccharide. Poly means many sugar four. Molecules joined together are called as polysaccharides. Ek alag naam janna hai? Yes sir. It is also called as a polymer, polymerization. क्या बोलते हैं पॉलीमराइजेशन. सर किधर का सुना है ये. हाँ वेरी गुड. चलो आगे बढ़ने का. प्लास्टिक बोलो. टू अदर इनसॉल्युबल पॉलीसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट्स आर सेलुलोज एंड ग्लाइकोजन. सेलुलोज इज बाउंड टू अदर इनसॉल्युबल पॉलीसैकेराइड कार्बन हाइड्रेट्स आर सेलुलोज एंड ग्लाइकोजन. ओके सेल्यूलोज एंड ग्लाइकोजन. अभी ये कहां पर होता है बॉडी के अंदर. जस्ट सी टू इट. सेल्यूलोज जो रहता है वो मोस्टली फाउंड इन सेल वॉल्स ऑफ प्लांट्स. ओके इट इज नॉट यूज्ड बाय अ बॉडी एंड रिमेंस अनडाइजेस्टेड. बट इसके लिए इफ इट रिमेंस अनडाइजेस्टेड तो फिर उसको हम लोग क्या बोलेंगे. रफेज फॉर प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ द गट. गट का मतलब है इंटेस्टाइन यानी बराबर से दो नंबर बराबर से बनने के लिए. Then where is glycogen? Glycogen तो mostly अपना liver के अंदर ही store होता है. Glycogen is the form in which carbohydrates are stored in animals, majorly in
liver and some in muscles. Okay, so iska matlab after learning all these things, we come to know what is carbohydrate and how much is the requirement in the body. Kya likha gaya hai dekho idhar. Read out. Sir, nahi book mein nahi hai. Haan, to carbohydrates are mainly the principal energy sources in body, which you have already read that one mole of glucose gives us about 686 kilocalories of energy. 686 kilocalories of energy. Okay. And just now I was trying to explain you the role of fibers in the body. Fibers ke bare mein bata raha tha na main. Yes, sir. Roughage. Fibers ko hum log roughage bolte hai. Taki two number barabar se tayar ho aur constipation naam ki cheez na ho body ke andar. Samajh mein aa raha hai? So, how much is 1 kilocalorie? How much is 1 kilocalorie? It is 1,000 calories. 1,000. Yeah. Then how much is 1 calorie? How much is 1 calorie? It is 4.2 joules. अभी क्या उससे क्या मालूम पड़ने वाला है तेरे को? नहीं सर, आज हमारे स्कूल में मिस ने पूछा था इसके लिए. हाँ सही है. चलो बोलो आगे. Roughage. The cells of all plants are cell walls made up of cellulose. When we eat fruit. Raw vegetables and when other we plant eat materials. Fruit, raw vegetables and other plant materials, cellulose is not digested in our food canal. Lekin at least pet to bhar gaya. Bhara ke nahi? Yes, sir. Ek minute. Abhi mera baat suno jara. Abhi hum log kya discuss kar rahe the? Maine bola, hum log raw vegetables, fruits or plant materials kha rahe, jiske andar cellulose hai. Lekin it is not digested. If it is not digested, will it produce glucose? No sir. तो फिर मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि डायबिटीज वाले लोगों को ये चीज ज्यादा खाना चाहिए? No. Yes, sir. हाँ, यही चीज ज्यादा खाना चाहिए ताकि उनका पेट भी भरा रहे और ज्यादा इंसुलिन शुगर बढ़े भी नहीं उसका. The leaf vegetables, ना, ऐसे मेथी. हाँ, leafy, हाँ, कच्चा खाना ना. सलाड्स सर कच्चा खाने का कि वो कांडने में पका के भाजी बना के खाने जैसे भी करना लेकिन वो अल्टीमेटली तो फाइबर किसमें होता है सर सेल्यूलोज अरे सलाड्स ऑल सलाड्स काकड़ी गाजर टमाटर रेडिश बीट और क्या खाने का है ब्रोकोली और क्या खाने का है सर अभी इतने इतने अलग अलग टाइप के ये सलाड है पर्पल कलर की कोई तो कैबेज है उसके अंदर मेयोनीज डाल के खाते हैं ये वो भी मस्त है एक्चुअली यूरोपियन फूड मैंने खाया हुआ है अच्छा सर मैं भी बनाती हूं हां सब लोग कांग्रेचुलेशन करो इसने खाया है चलो आगे बढ़ो द अनडाइजेस्टेड फूड सेल्यूलोज जो भी होता है बीइंग फाइब्रस इन नेचर इट विल एक्ट एज अ रफेज और वापस से मैं बोल रहा हूं रफेज मतलब वेस्टेज इट विल फॉर्म द स्टूल प्रॉपर्ली रोल ऑफ रफेज क्या क्या करता है बीइंग फाइब्रस सेल्यूलोज absorbs a lot of water and retains it. Thus, yeah. He helps in keeping the patient material soft. Fecal. दो नंबर को fecal बोलते हैं. Fecal matter soft. Soft रहेगा. जिससे क्या होगा? आपको constipation नहीं होगा. Constipation को क्या बोलते हैं? कब्जिया. और क्या बोलते हैं? और भाषा में क्या बोलते हैं तुम लोग? Cubs. ये. The movement of the undigested food through the intestine becomes seizure. एकदम सॉफ्ट होने वाला है ना मस्त एकदम सॉफ्ट होने वाला है मूवमेंट ऑफ अनडाइजेस्टेड फूड को पेरिस्टाइलसिस बोलते हैं ना ऐसे आता है पूरे बॉडी में से वो पेरिस्टाइलसिस जो फूड को नीचे की तरफ लेके जाता है तो सर यही मूवमेंट है क्या वो हाँ यही मूवमेंट है सर एस्करस कैसे फॉर्म होता है क्या जाने दे बोला एस्करस कैसे फॉर्म होता है मैं पूछो सर एस्करस पेरिस्टाइलसिस कैसे होता है मैं बोलने वाला था आंसर तेरा ध्यान नहीं था आगे पढ़ो अभी स्टिमुलेस द मसल कॉन्ट्रैक्शन इन द इंटेस्टाइनल वॉल मेकिंग द मूवमेंट ऑफ फीकल मटेरियल इजी या ये देखो क्या बोला यहाँ पर इट स्टिमुलेट्स इट स्टार्ट्स द मसल कॉन्ट्रैक्शन एंड दैट मसल कॉन्ट्रैक्शन एज जस्ट नाउ पार्थ सेड इट इज कॉल्ड एज पेरिस्टाइलिस पेरी हैंडराइटिंग क्यों गंदा आ रहा है डॉक्टर का करना ही होता है नहीं रे ये मेरा हैंडराइटिंग अच्छा है कुछ भी बोले मैं मार खाएगा हाँ बोल सोर्सेज ऑफ रफेज अभी क्या क्या खाने से आपको रफेज मिलने वाला है वेजिटेबल्स फ्रूट्स कॉर्न हाफ क्रश व्हीट डालिया आर द चीफ सोर्सेज ऑफ रफेज इन अस फूड कैबेज इज वन वेजिटेबल व्हिच प्रोवाइड्स अ लॉट ऑफ रफेज
ओके, इसके लिए तो कैबेज का कभी कभी हम लोग सब्जी भी बनाते हैं और कभी कभी सलाद में भी डालते हैं, और ये वाले चाइनीज वाले तो कैबेज का वाट लगा देते हैं, पूरा चाइनीज बोलते हैं हम लोग, अच्छा खा अच्छा अच्छा मंचूरियन के अंदर भी कैबेज डालते सर, अरे चाइनीज में हरेक चीज के अंदर कैबेज ही रहता है या तो एक तरह से चाइनीज अच्छा है, लेकिन चाइनीज में जो वो सॉस डालते हैं दैट इज डेंजरस फॉर आवर बॉडी। बोलो क्या है वो? शेजवान सॉस। शेजवान सॉस, शेजवान सॉस के अंदर ऐसा कौन सा कंटेंट है जो कैंसर क्रिएट कर सकता है? सर मिल्क नहीं, मिल्क नहीं होती। जल्दी गर्ल्स लोग बताओ, जल्दी से गर्ल्स लोग जो भी कुकिंग में इंटरेस्टेड है उसको पता होना चाहिए। व्हाट इज द इंग्रेडिएंट इन चाइनीज आइटम्स व्हिच इज कार्सिनोजेनिक, जिससे कैंसर हो सकता है? शेजवान चटनी। हाँ शेजवान चटनी में, लेकिन उसमें क्या होता है सर? नाम भूल गया, मालूम है। हाँ मालूम है ना, तो तू तेरे को याद आएगा ना तो बता देना सर। हाँ अजिनोमोटाइल। परफेक्ट, कौन बोला? सर ऋषभ। वेरी गुड, एक्सेलेंट, अजिनोमोटो। ये सर क्या होता है? वो इंग्रेडिएंट है जिसके वजह से आपको चाइनीज का एक्चुअल टेस्ट मिलता है, जो शेजवान सॉस के अंदर होता है। अच्छा। उसको ज्यादा अपने को खाना नहीं है, ज्यादा खाने से कैंसर हो सकता है। ये सर कैसे कैंसर होता है? अजिनोमोटो इज नॉट प्रॉपर्ली डाइजेस्टेड, इट कोरोड्स द इनर लाइनिंग ऑफ द इंटेस्टाइन। सर इसमें लिखा है ये सर इसमें लिखा है कि वी हैव नो सेलुलोज डाइजेस्टिंग एंजाइम, तो सर ये सेलुलोज डाइजेस्टिंग एंजाइम कौन सा एंजाइम होता है? सेलुलेज, जो काउज और बफेलोज में होता है। काउज और बफेलोज में, हां काउ और बफेलोज में एनिमल्स के अंदर होता है। जो कच्चा खाना खा सकते हैं वो लोग कुछ भी खाते हैं, एक बार खा लेते और बाद में खाने के बाद में क्या करते हैं, मतलब चबाते नहीं है वो लोग, खा लेते हैं पूरा का पूरा और बाद में एक साइड पे बैठ जाते हैं और वापस से उल्टी करते हैं, रीगर्जिटेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रीगर्जिटेशन, सब वापस आते हैं। मालूम है काउज और बफेलो को इतना हम्प होता है, यस सर यस सर, हां मैंने पढ़ा भी है, तो सब खाना वापस बाहर आता है। एंड नाउ देयर इज द टाइम फॉर काउ एंड बफेलो, मस्त सबे की टीवी चालू करेगा, नेटफ्लिक्स चालू करेगा और चबाना चालू करेगा, तो अभी एक्चुअली उनका फूड डाइजेस्ट होने वाला है बाय द प्रोसेस ऑफ रीगर्जिटेशन। मतलब अभी तक जो खाया था वो पेट में ऐसा का ऐसा ही कच्चा है, तो सोचो कच्चा आइटम को भी वो रख सकता है। क्यों? क्योंकि उसके बॉडी के अंदर सेल्यूलोज नाम का एंजाइम है जो ह्यूमन बॉडी के अंदर नहीं है। इसके लिए हम लोग कच्चा खाना नहीं खा सकते, हम लोग कुकिंग करके बॉइल करके खाना खाते हैं, बिकॉज वी डोंट हैव द एंजाइम सेल्यूलेज इन अवर बॉडी। समझ में आया सर? प्लीज कैन यू रिपीट द टर्म दैट रीगर्जिटेशन। रीगर्जिटेशन मैं लिखने का कोशिश करता हूँ मेरे अच्छे खूबसूरत हैंडराइटिंग में। सर आपने yes, बोला चाइनीज से कैंसर होता है, मतलब कैसा टाइप की कैंसर होता है? ओके सर गॉट इट। ओके आया रे, थोड़ा बहुत अच्छा हैंडराइटिंग फिर भी इतना सर नहीं। इसमें टेक्स्ट का ऑप्शन नहीं है क्या? क्या वो टाइप करके लिखने का? हाँ होगा शायद, चल ना छोड़। हाँ सर आगे आगे सीख लूंगा, फर्स्ट टाइम यूज कर रहा हूं ये वाला पैड। फैट्स आर आल्सो कंपोज ऑफ कार्बन। फैट्स आर आल्सो मेड अप ऑफ कार्बन हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, लेकिन फैट्स आर मोर डेंजरस टू आवर बॉडी। मतलब ना कोलेस्ट्रॉल होता है, डायबिटीज होता है फैट्स खाने से। हाँ क्यों होता है? उसके अंदर हाइड्रोजन की मात्रा ज्यादा है, द अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन इज मोर, दैट्स व्हाई इट इज डेंजरस टू आवर बॉडी। सर हाइड्रोजन इज ये बाहर नहीं निकाल सकते ना। देखो क्या लिखा है सर, लेकिन तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिक्स होके वाटर तो बन सकता है। अरे लेकिन ऑक्सीजन इतना सारा नहीं है ना, इन कंपैरिजन टू हाइड्रोजन। पहले रेशियो क्या था? 2:1 था, यहाँ पर 2:1 नहीं फॉर्म कर रहा है। The oxygen content in this nutrients is much less. Yeah. They produce more energy than carbohydrates do. 1 mole of fat uses 9.45 kilocalories. 9.45 kilocalories. वहाँ पर खाली calories में था, कितना था वो? 640 कुछ तो था ना? 686 सर। तो ये देखो ये कितना सारा दे रहा है, घी, पनीर, बटर, ऑयली फूड और सर लेकिन पनीर में प्रोटीन होता है ना? ऐसा ऐसा खाने का नाम लो, मस्त अभी मुंह में से पानी आ गया ऐसा, जल्दी सर पनीर में तो प्रोटीन रहता है ना, मेल्टेड चना। अरे यार ये वीर कितना पका हुआ है, जलेबी फाफड़ा। वही सर बोल वीर सर, जलेबी फाफड़ा सर मैं बोल रहा हूँ, प्रोटीन में
पनीर में प्रोटीन होता है ना? हाँ होता है ना, वो उसमें विटामिन B12 होता है सबसे ज्यादा। वीगन लोग नहीं खाते ना। कॉमन फूड्स रिच इन फैट्स आर बटर, क्लैरिफाइड बटर, घी, चीज, वेजिटेबल ऑयल, बीफ एंड ऑयल, फिश लिवर ऑयल्स, या फिश लिवर ऑयल्स। ये फैट्स एंड ऑयल्स आर मेड अप ऑफ फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल जैसे हम लोग ने बोला था, अभी मैं कुछ इंपॉर्टेंट बोलने जा रहा हूँ, एवरीवन प्लीज बी अटेंटिव। जब कार्बोहाइड्रेट्स ब्रेक डाउन होता है तो इट रिलीजेस ग्लूकोज, होता है? यस यस सर। सेम वे व्हेन द फैट्स आर ब्रोकन डाउन इट गेट्स कन्वर्टेड टू दिस अमीनो एसिड्स एंड ग्लिसरॉल। अमीनो एसिड अमीनो एसिड प्रोटीन्स में आता है। प्रोटीन सर, प्रोटीन सर। मैं बोल रहा हूँ ना, राइट बोल रहा हूँ, उधर रॉन्ग सिखाता है। ये फंक्शंस ऑफ फैट्स इन अवर बॉडी। सर फिश लिवर ऑयल क्या होता है? फिश लिवर एंड कॉड, कॉड लिवर ऑयल पढ़ा कि नहीं कभी? कॉड लिवर टैबलेट्स आता है फिश में से। हाँ, फिश का ये बॉडी में से ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है सर। लिवर, हाँ लिवर के अंदर। तो उसका यूज क्या होता है? खाने के लिए, इम्यूनिटी और स्किन टेक्सचर अच्छा करता है वो। सर लिपस्टिक्स में भी रहता है ना? यस होता है, इवन तेरा कोलगेट के अंदर भी होता है। जैन बोलते हैं तो कोई कोई लोग च्युइंगम भी खाते, वो भी नहीं खाना चाहिए। नहीं खाना चाहिए। तो फिर ये प्रोसीड। फंक्शंस ऑफ फैट। फैट प्रोड्यूसेस energy in the body like carbohydrates, like carbohydrates but the amount of energy given by fats is maximum. It is an important storage form of food. It serves as a storage of food, matlab maximum food, jab extra food hota hai to it is stored in the form of fats. Iske liye yahan par chubbiness aa jata hai, malum hai kya na, idhar pet ke idhar. Yes sir. Haan sir. Haan, the thigh mein bhi. थाइस में इतना तो ठीक है, बट ये जो साइड में आ जाता है ना उसको एडिपोस टिश्यू बोलते हैं हम लोग। रिमेंबर द वर्ड एडिपोस टिश्यू एंड एक्सेस। यस सर, एडिपोस टिश्यू स्टोर फैट। वेरी गुड, पढ़ो आगे। इट सर्व्स एज अ सॉल्वेंट फॉर फैट सॉल्युबल विटामिंस। देयर आर टू टाइप्स ऑफ विटामिंस, वाटर सॉल्युबल एंड फैट सॉल्युबल। वाटर सॉल्युबल के अंदर ये कौन सा लिखा है? फैट सॉल्युबल। फैट सॉल्युबल के अंदर कौन से विटामिंस आते हैं, कोई बोल सकता है? कोई नहीं। A, D, E and K. These are all fat soluble vitamins. और बाकी का कौन सा है? B complex group. B complex and vitamin C. They are called as water soluble. These are water soluble. These are water soluble vitamins and these are all fat soluble vitamins. Sir, water soluble और fat soluble में difference क्या है? ये फैट्स की जरूरत पड़ती है इनको डाइजेस्ट होने के लिए बॉडी के अंदर। अगर विटामिन ए, डी, ई और के को यूज करना है तो उसको डाइजेस्ट करने के लिए बॉडी को क्या बोलते हैं, रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ फैट मिलने के लिए, मतलब द यूज ऑफ विटामिंस विल बी ओनली सैटिस्फाइड इफ फैट्स आर अवेलेबल इन योर बॉडी। और ये क्या है, खाली ब्लड में जाके डायरेक्ट मिक्स हो जाते हैं, वाटर के अंदर डिसॉल्व हो जाते हैं। और क्या होता है कि इवन इफ यू टेक एक्स्ट्रा क्वांटिटी ऑफ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स या सी, अगर ज्यादा हो भी गया तो वो टॉयलेट में वन नंबर में यूरिन में निकल जाता है। यूरिक एसिड सर? नहीं, यूरिक एसिड नहीं बच्चा, यूरिक एसिड वो अलग चीज है सर, वो अलग चीज है। यूरिक एसिड तो वो अलग प्रॉब्लम है। अभी ये ए डी ई के, ये जो है वो फैट्स के साथ ही डिसॉल्व होता है, तो इसका मतलब अगर बॉडी के अंदर फैट्स नहीं है तो अमाउंट ऑफ ए डी ई के कैन डिक्रीज और आइदर इंक्रीज एंड दैट कैन कॉज यू सम टाइप ऑफ प्रॉब्लम इन इन योर बॉडी। ओके सर, थैंक यू। ओके वेलकम। सर जो बी ग्रुप है उसके सर B12, B1, B2 इतने सारे क्यों हैं? हाँ उसके क्योंकि हर एक का अलग अलग नाम है, हम लोग ने खाली इजी बना के रखा हुआ है। नियासिन, थियामिन, साइनोकोबेलामिन, पाइरिडॉक्सिन, बहुत सारे नाम है। B1, B2, B3, B4, B6, B12, बहुत सारे। ये सर के का ये क्या होता है, मतलब के का यूज क्या होता है? के का सर पैराडॉक्सिन एक मेडिसिन का भी नाम है। के इज यूज्ड इन, के इज यूज्ड इन स्टमक, इन स्टमक इट इज अवेलेबल इन स्टमक। द ह्यूमन बॉडी इटसेल्फ कैन प्रोड्यूस विटामिन के। इट हेल्प्स इन समवॉट इन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, प्लेटलेट्स को सब। हां सर, प्लेटलेट्स के जैसे ना ये।
सर प्रोटीन्स प्रोटीन्स आर लार्ज केमिकल मॉलिक्यूल्स लास्ट पॉइंट नहीं पढ़ा अच्छा हां पैड अंडर द स्किन प्रोटेक्ट्स द बॉडी अगेंस्ट रैपिड लॉस ऑफ हीट इंसुलेशन या इंसुलेशन जैसे कि मेरा तो ठीक है बाकी जो फैटी पर्सन रहेंगे तो उनका ये देखना ये कैसा एकदम चर्बी वाला रहता है ठंडे जलने नहीं लगता हां सर चर्बी वाला रहता है तो यहां पर पूरा एक लेयर बनाया हुआ है फैट्स का अंदर से एक पैडिंग है तो इसके वजह से यू गेट प्रोटेक्टेड फ्रॉम द आउटसाइड एनवायरनमेंट इवन यू कैन नॉट गेट फ्लक्चुएशन जल्दी ठंडी भी नहीं लगेगा जल्दी गर्मी भी नहीं लगेगा ऐसे लोग रहते हैं ये फैटी पीपल सर वो एडिपोस टिश्यू का पैडिंग होता है ना ये परफेक्ट परफेक्ट सही जा रहे प्रोटीन्स एक मिनट प्रोटीन्स एक मिनट रुकेगा आर ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंडिंग यस यस इधर खाली दो या चार जन का आवाज आ रहा है मुझे तो सर कैन यू ज़ूम दिस पीडीएफ लिटिल ज़ूम दिस पीडीएफ इफ आई ज़ूम दिस पीडीएफ तो फिर व्हाट विल हैपन तो हो सकता है सर सीपीआर प्लस दबाओ सर थोड़े टाइम ही करो हुआ हाँ बस सर हाँ चलेगा हुआ तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा ये लोगों को उठा के इधर लाना पड़ेगा बराबर है क्या नहीं हाँ सर बराबर एकदम मस्त और एक काम करना पड़ेगा मुझे इसको भी उठा के ऊपर लेके जाना पड़ेगा ये कंटिन्यू कहाँ पर थे हम लोग सर प्रोटीन्स पे था सर प्रोटीन्स पे आ रहा है तू प्रोटीन्स पे आ रहा है एक मिनट मुझे प्रोटीन्स पे आने तो ना रे पापा काय करतोस ये लैपटॉप का यही प्रॉब्लम है कर्सर की बहुत स्लो होता है और रैम कम है उसका सर टॉप पे है ना ऑप्शन सर टॉप लेफ्ट कॉर्नर के थोड़ा इस साइड है ऊपर जाने का नीचे जाने का ये ऐसे स्क्रॉल है वो थोड़ा बोल चल फटाफट प्रोटीन्स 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 आर लार्ज केमिकल मॉलिक्यूल्स दे कंटेन कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन या लेकिन उसके साथ देयर इज नाइट्रोजन नाइट्रोजन जो है दैट गिव्स अ extra strength to this proteins that is nitrogen is the most essential element in proteins some proteins may also contain sulfur and phosphorus yaad rakhna baki sab mein ye teen cheeze nahi hai nitrogen sulfur and phosphorus ye proceed aur abhi hum log baat kar rahe the abhi hum log baat kar rahe the ke carbohydrates get converted to glucose fats get converted to fatty acids and glycerol now these proteins are going to get converted to amino acids. देखो क्या लिखा इधर amino acids are simple smaller units of proteins okay पहले पढ़ लेते हैं हम लोग doubt clear करता हूँ proteins क्या करता है proteins provide chemical material for the growth and repair of body cells and tissues in a time of emergency they may also be oxidized to release energy या मतलब मेन काम ऑफ प्रोटीन इज मसल बिल्डिंग और रिपेयर ऑफ द बॉडी सेल्स यानी ग्रोथ ऑफ द बॉडी इसके लिए जो भी जिम में जाते हैं उनको बॉडी बिल्डिंग अगर करना है तो लोग प्रोटीन शेक या सप्लीमेंट्स लेते हैं सप्लीमेंट्स में क्या होता है प्रोटीन्स होता है तो ये प्रोटीन्स जब ज्यादा जाता है बॉडी के अंदर तो इट हेल्प्स इन बॉडी बिल्डिंग एंड जब प्रोटीन्स अपना खुद का काम कर रहा है तब तक ठीक है तो प्रोटीन्स मसल बिल्डिंग में काम कर रहा है और अपना कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स जो है वो बॉडी को एनर्जी सप्लाई कर रहा है लेकिन सोचो अगर कोई इंसान प्रोटीन पे प्रोटीन ही खाते जा रहा है कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स का कुछ नामो निशान नहीं है तो उस टाइम पे प्रोटीन इंस्टेड ऑफ मसल बिल्डिंग विल स्टार्ट प्रोवाइडिंग एनर्जी होगा सर बट एक्स्ट्रा होगा हाँ या ना तो बोलो पहले यार ऐसे क्या बोला मेरा बात नहीं सुनते मैं तुम्हारा बात नहीं सुनेगा यस सर सर बट एक्स्ट्रा प्रोटीन कोई बॉडी को डैमेज नहीं करता होता है बहुत एक्स्ट्रा क्वांटिटी में होगा तो होता है अभी हम लोग वही पढ़ने वाले क्वाशियर कोर एंड बैरस सर लेकिन डाउट बोलो बोलो सर ये जो ग्लिसरॉल है यहाँ पे वो जो ग्लिसरॉल है फैट फैटी एसिड्स है हाँ सर जो ग्लिसरॉल है दूसरा प्रोडक्ट वो ग्लिसरॉल और ग्लिसरीन कुछ ऐसे मैच करते हैं कहाँ पे ना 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 ये फैट के ड्रॉपलेट्स होते हैं जो
बॉडी के अंदर स्टोर होते हैं और जब भी एक्स्ट्रा क्वांटिटी की जरूरत होती है तो ये ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल्स ब्रेक डाउन होते हैं, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज इमल्सिफिकेशन. क्या बोलते हैं हम लोग? इमल्सिफिकेशन. इमल्सिफिकेशन. ये समवन इज आस्किंग डाउट, बोलो. इसे रीड आउट करना है. ओके, सर कंटिन्यू. सिर्फ फैट्स सर, सिर्फ फैट जो चर्बी है वो सिर्फ फैट ही करता है कि कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स भी एक से नहीं, वो इतना जमा, वो यूटिलाइज हो जाता है जल्दी बॉडी के अंदर. फैट्स है, फैट्स जल्दी डिसॉल्व स्टोर होता है, फैट स्टोर होता है. या बोलो. फूड्स रिच इन प्रोटीन्स इंक्लूड लीन मीट, फिश, एग्स, मिल्क, चीज, नट्स, बीन्स, पीस एटसेट्रा. ओके, डेफिशिएंसी ऑफ प्रोटीन्स लीड्स टू वीकनेस, but a severe deficiency causes causes to diseases kwashiorkor and marasmus. Yeah, I think mostly this gujjud nahi but marwadi people they don't suffer from this disease. Bol sakte ho kyun? Yes sir, kyunki hum log food khate na, hum log ghee. नहीं, तो हम लोग घी बहुत रहता है. नहीं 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 सर, बहुत तीखा खाते हैं. नो सर, हम लोग जो भी खाते हैं उसमें प्रोटीन ज्यादा होता है. नो गोश्त नहीं खाते. नहीं, रीजन इज दिस मारवाड़ी पीपल दे आर फूड इनटेक के अंदर मूंग का पानी. yes, पॉल्यूशन बोलो कुछ भी, उपवास भी रहेगा तो मूंग का पानी के ऊपर भी सरवाइव कर लेते हैं लोग, बराबर है? यस सर. हां सर. एंड मूंग का पानी इज वेरी रिच इन प्रोटीन्स. समझ में आया? टेस्ट भी बहुत. समझ में आया? यस सर. या दैट इज द रीजन सब प्रोटीन से ही सब बॉडी बिल्डिंग होता है. ये सब प्रॉब्लम्स किसको होता है मालूम है? अभी ये जो मैं अभी आगे बता रहा हूं मैं आपको, ये सब प्रॉब्लम्स किसको होते हैं? जो गरीब लोग रहते हैं बिफोर द बिलो द पॉवर्टी लाइन, जो मांग के खाते हैं, तो जो भी उनको मिलता है वो खाते हैं, या तो फिर अगर कुछ नहीं मिला तो फिर पूरा दिन वड़ा पाव के ऊपर निकाल लेते हैं. होता है? यस सर. हाँ, तो ऐसे लोगों को क्या होता है कि हम लोग को उनको कार्बोहाइड्रेट्स मिल रहा है, फैट्स मिल रहा है, लेकिन अननोइंगली प्रोटीन उनके बॉडी के अंदर जा ही नहीं रहा है, तो ऐसे लोगों को क्वाशरकोर हो जाता है. और मोस्टली और एक चीज क्या होता है मेन रीजन, और एक चीज अमीर लोगों में भी होता है. कोई बता सकता है? अमीर लोगों में भी ये डिजीज होता है. एक्चुअली इसको बोला गया है, ये एक्चुअली कहां पर पाया गया था? अफ्रीकन कंट्रीज में पाया गया था. नाइजीरिया, मतलब अफ्रीकन कॉन्टिनेंट्स में पाया गया था. इसको रीजन वॉज गरीबी बहुत है वहां पर, बराबर है? तो दे आर नॉट एबल टू एफोर्डेबल टू गिव देयर चाइल्ड प्रॉपर अमाउंट ऑफ प्रोटीन, बराबर है? और ये तो गरीब लोगों की, इसके लिए बोलते ये गरीब लोगों की बीमारी है, लेकिन रिच कास्ट में हाई क्लास पीपल लोगों में भी ये प्रॉब्लम देखा गया है. कैन यू टेल मी द रीजन? सर, जो बैलेंस डाइट नहीं खाता उसको. नो, सब चूजी लोग है, मतलब मुझे ही खाना है. कैन यू रिपीट योर क्वेश्चन? ओनली अ गर्ल कैन आंसर मी दिस. अ गर्ल? सर, कैन यू रिपीट योर क्वेश्चन? माय क्वेश्चन इज दिस क्वाशरकोर एक्चुअली इज, क्या लिखा है हिंदी में? सूखा रोग. क्या सर? क्या देखो ना, क्या लिखा है क्वाशरकोर के बाजू में? क्या लिखा है? सूखा रोग लिखा है कि नहीं? सूखा रोग, उपवास रखते इसलिए सूखा रोग लिखा है. सूखा वर्ड इटसेल्फ कितना गरीब काम करता है. दिस डिजीज इज कॉज्ड व्हेन मदर स्टॉप ब्रेस्टफीडिंग द बेबी. ये अमीर लोग जो रहते हैं, हाई फाइव लोग जो रहते हैं, वो फिगर कॉन्शियस इतने होते हैं कि कुछ महीने तक ही बच्चों को फीडिंग करते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग करते हैं, और बाद में बच्चे को आउटसाइड मिल्क के ऊपर चालू रखते हैं. बाहर का वो कौन सा मिल्क होता है? पाउडर का मिल्क, लैक्टोज मिल्क, ये सब चालू कर देते हैं, लेकिन अपने खुद के बॉडी का मिल्क नहीं देते बच्चे को. क्यों? बिकॉज दे आर बॉडी कॉन्शियस, बॉडी को मेंटेन रखना है, इसके लिए वो लोग बच्चों को दूध नहीं पिलाते. सर, वो मिल्क का एक नाम होता है ना, दूसरे कौन से, जो मतलब बाहर का मिल्क जो बच्चे को पी देते हैं, वो तो सब लैक्टो अपना ये होता है ना, सेरेलेक होता है बाद में. यस सर, सेरेलेक. सेरेलेक है, और भी है यार, क्या था वो? हां सर, तेरा अमूल दूध. फेरेक्स, फेरेक्स, फेरेक्स होता है. और मैं क्या बोलना चाहता हूँ समझ में आया कि नहीं आपको? यस सर. यस, ओके, चलो आगे पढ़ते हैं. हम लोग क्वाशरकोर क्या है? क्वाशरकोर हिंदी सूखा रोग. इट इज अ सीवियर
protein deficiency disease usually affecting young children. This disease is caused when mothers stop breastfeeding their babies at an early age and the child is given a diet poor in proteins. Mother's milk is rich in proteins, and after weaning, the child is given a diet. Weaning ka matlab after stopping the baby from giving their breastfed milk. What happens? The child. Is given a diet mainly consisting of carbohydrates and poor in proteins. The suffering child may die up before the age of 5 years. Yeah, ये जो है ना ये 5 साल के अंदर ही जो कुछ भी होने वाला है वो 5 साल के अंदर ही होगा. 5 साल के ऊपर ये प्रॉब्लम नहीं होगा. तब तक बॉडी का स्ट्रक्चर, बॉडी के अंदर जो भी चाहिए तब तक वो बच्चों को मिल जाता है बराबर से. सर सबका कब बंद करना चाहिए ब्रेस्टफीडिंग? ब्रेस्टफीडिंग तो देखो बच्चों को अगर मतलब बच्चों खुद से जब तक स्टॉप नहीं करता तो वेल एंड गुड है. 2 साल. हाँ एटलीस्ट 2 साल तो मिलना ही चाहिए बच्चों को. कुछ बच्चे तो यार 5-5 साल तक 5-5 साल तक पीते क्योंकि उनको बॉटल के ये नहीं होते. हाँ इंटॉलरेंस होता है मिल्क का. इंटॉलरेंस भी होता है कुछ लोगों को, कुछ बच्चों को, बट यहाँ पर वो चीज नहीं बोलूंगा मैं. वजन नहीं बढ़ेगा. बेली प्रोट्रूडिंग आउट, पेट आगे रहेगा, एकदम पेट आगे रहेगा और हड्डी एकदम दिख रहा है ऐसा पेट, लेकिन आगे रहेगा. स्किन गेटिंग डार्क एंड स्केली. स्केली क्यों होता है? क्योंकि वो लोग में विटामिन ए भी कम हो जाता है बॉडी के अंदर, इसके लिए स्केली हो जाता है. बुढ़े लोगों का स्किन होता है ना उस टाइप का. फिश का स्केल्स कैसे होता है? फिश का स्केल्स बॉडी के ऊपर उस टाइप की स्किन हो जाती है. स्किन डार्क होने का तो मेलानिन से वास्ता है ना, लेकिन वास्ता है, ये वास्ते का बात नहीं है. उसका कलर नॉर्मल है लेकिन विटामिन नहीं है, उसके वजह से स्किन का सॉफ्टनेस चला गया है, टेक्सचर उसका रिंकल्ड हो चुका है. ये तो मेनली अफ्रीकन्स डार्क इसके लिए होते हैं, यही रीजन होता है उनके अंदर मेलानिन प्रोडक्शन ज्यादा होता है. इसके लिए प्रोडक्शन ज्यादा होता है. स्टंटेड ग्रोथ, लॉस ऑफ एपेटाइट. बच्चों हाइट में बढ़ता नहीं है ज्यादा. लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख भी नहीं लगती ऐसे बच्चों को. रिपीटेड डायरिया, घड़ी घड़ी जुलाब उल्टी होने लगता है. उनका लीवर जो रहता है वो भी बड़ा रहता है और बॉडी में खून की कमी इज एनीमिया. डेफिशिएंसी ऑफ ब्लड इन द बॉडी इज कॉल्ड एज एनीमिया. Then there is edema. Edema means swelling of the part. Swelling. Edema. Edema read करेंगे हाँ इसको. O edema मत बोलना. O edema नहीं है. Edema. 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 O is silent as if. Edema. That is swelling of the feet and the face. That is because of the accumulation of the water in the tissues of the feet and the face. समझ में आ रहा है? Yes sir. Yeah. So फिर अगर ऐसे बच्चों को if you want to prevent them from suffering, how will you control them? Which is the best veg source of protein? Sir, not veg. Moong. Chicken. Sir, moong or dal. Okay, moong or dal. Dal, any type of dal or grams, wo sab rich hai. Or which is the best, richest source of protein? Non-veg? Fish. Sir, chicken. Chicken, sir. दिमाग में आएगा वो बोल देने का, 10 ऑप्शन देने का. सर बोलेंगे एक में हाँ तो हाँ, नहीं पता तो चुप बैठो. जिसको प्लेटफॉर्म पता है उसको शूट करने दो. तो फिश इज रिच इन प्रोटीन. एक किसी ने बोला, अभी एक बोला. हां सर मैंने ही बोला. कबीर ने 10 ऑप्शन के बाद एक राइट बोलूं मैं तुझे. सही ईयरफोन निकाल दिया उसने, जाने दे. ये फिर से डाला सर वेज में हाईएस्ट प्रोटीन सोयाबीन में होता है. हाँ होता है ना सर, मम्मी को पूछा उसने. हां होता है, अच्छा अच्छा खासा होता है. लेकिन सोयाबीन रोज तो नहीं खा पाएगा ना तू. हां सर. यस सर. जल्दी से कंट्रोल, हाउ विल यू कंट्रोल द प्रोटोकॉल साइज ट्रीटमेंट. द चाइल्ड सफरिंग फ्रॉम क्वाश्योर शुड बी गिवन अ प्रोटीन रिच डाइट कंसिस्टिंग ऑफ पल्सेस, मिल्क, एग, फिश एंड मीट. पल्सेस, मिल्क, एग, फिश एंड मीट, ये सब में ज्यादा होता है. और जिसका हीमोग्लोबिन वगैरह कम होगा, याद रखना प्लीज, अभी देखो इंपॉर्टेंट चीज आ रहा है और प्रोटीन डेफिशिएंसी भी साथ साथ में है. They should be given a mixed diet of wheat, gram, peanuts, singdana. Singdana देखो सस्ता मिलता है लेकिन एकदम
काजू से भी भारी है, सोयाबीन एंड जैगरी, जैगरी खाने से बहुत ही अच्छा बेनिफिट होता है बॉडी को, इज ऑल्सो यूजफुल, दिस इंक्रीजेस द अमाउंट ऑफ हीमोग्लोबिन इन योर बॉडी. ये name kosher is an American term which means the American the child. क्या बोला तू? American African, African sir, African, African term which means the sickness the child gets when a new baby comes. Yeah. So because the elder child's source of protein, mother's milk, is no longer available, and now he is usually fed on a starchy diet consisting mostly of fruits and vegetables. Yeah. उनको बाहर का खाना दिया जा रहा है. तो बाहर का खाना दिया जा रहा है मतलब the child is not getting the mother's milk. For mother milk is said to be the richest source for the baby for proteins. ये सर अगर जो मम्मी का मिल्क नहीं दिया लेकिन बाकी का मिल्क बहुत रिच है प्रोटीन्स में फिर भी चलेगा क्या? नहीं बेबी डाइजेस्ट ही नहीं कर पाएगा. डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा क्योंकि उसका लैक्टोज का मतलब जो है वो लैक्टोज इंटॉलरेंस बोलते हैं. और बाद में ऐसे बच्चों को क्या होता है घड़ी घड़ी उल्टी होता है घड़ी घड़ी जुलाब हो जाता है ऐसे बच्चों को. कभी कभी ग्रीनिश टाइप ऑफ डायरिया भी हो जाता है. ग्रीनिश टाइप ऑफ दो नंबर होता है वो लोग को व्हेन देयर इज इंटॉलरेंस ऑफ मिल्क. ये सेकंड मैरास्मस. मैरास्मस यूजुअली अफेक्ट्स इन्फेंट्स बिलो द एज ऑफ 1 ईयर एंड इज ड्यू टू द डेफिशिएंसी ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स फैट्स एंड प्रोटीन्स इन द डाइट. क्या बोला व्हाट यू सेड जस्ट नाउ एंड इज ड्यू टू द डेफिशिएंसी ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स. अच्छा यू मीन टू से अच्छा ये तो अपने लिए पॉइंट ऑफ डिफरेंस हो गया. इनिशियली यू सेड डेफिशिएंसी ऑफ प्रोटीन्स जिसके वजह से कॉशियर कॉर हुआ था. तो यहां पर मैरास्मस जो है वो नॉट ओनली बिकॉज ऑफ प्रोटीन, वो तो सब चीज का कमी हो गया. कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स और फैट्स तीनों भी चीज नहीं है बॉडी के अंदर. तो ऐसे तो गरीब लोग हो गए बराबर के नहीं? यस सर. हाँ तो गरीब लोगों को ये होना चाहिए. हाँ बराबर. देख ना फोटो से भी पता चल रहा है गरीब लोग ऐसे ही होते हैं कि नहीं? yes, yes, yes. रस्ते पे रहते हैं देखो. यस सर. या प्लीज प्रोसीड. क्या देखो क्या दिख रहा है आपको? कॉज ड्यू टू द हाँ पढ़ तो पढ़ दिस डिजीज इज कॉज ड्यू टू द सडन स्टॉपेज ऑफ ब्रेस्टफीडिंग followed by diet poor in energy giving foods like carbohydrates, fats and proteins. Yeah. Symptoms: less body weight, degenerations resulting in a very weak body as it form of muscles, skin and bones only. Yeah, degeneration. Body के अंदर कुछ generate ही नहीं हो रहा है. उनके bones weak है, muscles develop नहीं हो रहे है. अगर muscles develop नहीं होगा तो body में दिखेगा क्या? Only bones. हड्डी स्केलेटन दिखेगा खाली. देख रहे हो इसके रिब्स भी देख रहे हैं. हाँ, पैर भी देखो कितने पतले हैं. ऐसे लगता है पोलियो हो गया है. हाथ भी पतला है लेकिन देखो इसका ये स्कल देखो कितना बड़ा है. आउट ऑफ प्रोपोर्शन है. सो दिस आर ऑल द सिम्टम्स दैट अ चाइल्ड सफर्स फ्रॉम. क्या क्या सिम्टम्स सर? रिकेट्स किसके कौन से विटामिन डेफिशिएंसी होते हैं? विटामिन ए रेटिनॉल. ओके सर. ये बोलो क्या है? becomes loosely folded. अच्छा ये क्या पहले क्या पढ़ा? less body weight, degeneration, ये भी पढ़ लिया हम लोगों ने. skin becomes loose and folded, wrinkled. बुढ़े लोगों का skin होता है ना उस type का skin it appears. thin face, thinning of the limbs. देख रहे हो हाथ पैर कितने पतले पतले है. then there is retarded physical and mental growth. physically तो weak है ही और उसके साथ साथ mental development नहीं हो रहा है body का. ribs appearing prominent, ribs you can see clearly. ये understood difference sir. So differences padho. yes sir. difference abhi padhna hai ki fir homework ke liye padoge? just now I have covered up homework ke liye padta hu sir. homework ke liye sir. homework ke liye padte. okay so I should stop with the lecture I suppose. so I can continue to next session mein. sir ek bacha hai sir. control and treatment bacha hai bas. kya bacha hai? control and treatment. ha to pad lena. wo pad lena jaldi se. control kya karega yaar? simple na yaar. if you know the cause you can give the control. I know that it is suffering because of carbohydrates, fats and proteins. to give the child food which is rich in all these three contents. देखो क्या लिखा है? वही लिखा है ना? yes sir. yes sir. तो फिर क्या कुछ भी? और बोलो. let me stop the recording. sir जो सर अगर हम खाना नहीं खाएंगे तो सप्लीमेंट लेना पड़ेगा ना? खाना नहीं खाओगे तो सप्लीमेंट लेना पड़ेगा. अरे जब तुमको खाना जब आप you want to stop